रात पानी पीने का भाई, पानी तो माना ढक्कन है। बता दिया निकल भाई। उसके बाद उनके हाथ पे पास बंद कर लीजिए भाई, बंद कर लीजिए। टोकन लेना पड़ेगा हमारे वापसी भाई। अलग सी बात ना 180 के 200। रिवॉर्ड मैंने बराबर चेक करवा एक बनाए तो जो भाई हेलो भाई शादी नहीं सही है यार, जाओ आप कोई बात सही है बेटा, सही है। बेटा की करबा एक बना भाई ना 5 बन। हाँ हाँ बात बंद कर
चला, तू तो हैप्पी बर्थडे बना रहा है यार, ये कैसे कट गया? जबानी तो चला, हिला, गिटार बजा। यार मैंने शोर कहानी नहीं करी यार, मेरे से बड़ा चैंपियन पार्सल दिया भाई, एक सवाल करो। जाम हो जाता है जाम। डिस्पोजेबल में लगा खाली बन चाहिए। हाँ बन एक बन दे रहा है। निकल जाए छुरी दे मैंने तेरी छुरी यार, ये नहीं है जमा अपनी छुरी तेरे वाली छुरी। 4 बंदे पहले भाई को सामने पार्सल है ना बेटा, 230 4 बंद के ले लीजिए भाई। पार्सल किसका है? ये रहो ना भाई, वो बोला नहीं 10 मिनट। उसका पानी है इधर। पानी में डालने आऊँगा इसको। चल मैं मुझे बंद पकड़। पानी ले बंद